Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. अल्लाह के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। अशराए जहन्नुम से निजात का आठवां दिन ए प्लस और ए टीवी की मुनफरिद रमजान नशरियात जो कि दुनिया इस्लाम के 30 शहरों से पेश की जा रही है। इत्तेहाद रमजान में खुशामदीद। तंजानिया से तशरीफ लाए फजीलतुश्शेख कारी रिजा अय्यूब। किरात सबा में से मुख्तलिफ किरात और लहजों में तिलावत कुरान से हमारे दिलों को मुजय्यन करेंगे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري Yeah!
تهدي إلى صراط مستقيم صراط الله صدق الله العظيم الفاتحة ما شاء الله ما شاء الله جی شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے بے شمار درود و سلام ہوں سرور کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد کما صلی علی ابراہیم و علی آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی سیدنا محمد و علی آل سیدنا محمد کما بارکت علی ابراہیم و علی آل ابراہیم انک حمید مجید پیارے پاکستان آپ تمام لوگوں کو اے پلس اور اے ٹی وی پر 28ویں روز کی افطار ٹرانسمیشن پر میں اور نور اور ہماری ساری ٹیم کی طرف سے جی خوش آمدید اور اسی کے ساتھ آج چونکہ دیکھیں 28ویں روزہ ہو گیا اور اب ہمارا وقت بھی آ رہا ہے بس ایک دن یا ہو سکتا ہے دو دن لیکن زیادہ چانسز ہیں کہ ایک دن ہمارا اور آپ کا اور ساتھ رہے گا سو جاتے ہوئے ایک بڑی جیسے کل ایک بہت افسوسناک حادثہ ہوا ملک میں پارا چنار میں صبح کوئٹہ میں ہوا اور پھر اس کے بعد پارا چنار میں دو دھماکے ہوئے عید کا ظاہر ہے لوگ تیاریاں کر رہے تھے بیچارے عید کی شاپنگ میں مصروف تھے ایک دھماکہ ہوا اور اس کے بعد آپ سب جانتے ہیں کہ جب امدادی کام شروع ہوئے تو اس کے فوری بعد دوسرا دھماکہ ہوا اور اب تک کوئی 35 سے 37 لوگوں کی جانیں جا چکی ہیں شہید ہو چکے ہیں اور جو زخمی ہیں ان افراد کی تعداد بھی کچھ جگہ 200 لکھی ہے کچھ جگہ 300 ہے میرا خیال ہے کہ آج کا پروگرام اور اس پوری ٹرانسمیشن کو سٹارٹ کرنے سے پہلے اگر ہم فاتحہ پڑھیں ان سب کے لیے دعا کریں بسم اللہ اور معزز خواتین حضرات اللہ وجود کے لواحقین کون بازار کس کام کے لیے گیا اور پھر وہ لوٹ کے نہیں آئے لیکن یہاں ایک بات بڑی امپورٹنٹ ہے اور وہ ہمیں سمجھنی ہوگی اور ہمیں جاننی ہوگی کہ پاکستان کا ہر خطہ ہر شہر اور ہر علاقہ آپ کو اس کو ایک امپورٹنس دینی ہوگی جیسے اب یہ فاٹا اصلاحات کا جو ذکر ہے جو کے پی کے کا حصہ ہے اس پہ جلدی کام کرنا ہوگا ہمیں سیکیورٹی کسی بھی سٹیٹ کی حکومت کی یہ ذمہ داری ہے ایک ایک فرد کی ایک ایک بچے کی سو اگر ایسا کوئی بھی واقعہ پیش آتا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ کہیں دھیان صحیح نہیں ہے کوئی آپ کی غفلت سے فائدہ اٹھا کے ایسا کرتا ہے دشمن سے آپ اور کیا توقع کریں گے 27 رمضان المبارک کے دن میں وہ ہمارے بچوں سے اور ہمارے بزرگوں سے اور پاکستانیوں کے خون سے کھیلتا ہے تو اس کے مقاصد تو بڑے واضح ہیں سو وہ رد الفساد کی وہ جو ایک سلسلہ ہے اس کو اور شدت سے جاری رہنا چاہیے اور کالی بھیڑوں کو پہچان کے کیفر و کردار تک پہنچانا ہے اور شائستہ میں آپ کو بتاؤں کہ جن سارے لوگوں کا اس میں یہ ہاتھ ہے میں اس وقت ایک کوٹ کرنا چاہوں گی کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کے نزدیک اگر دنیا کے ختم ہونے سے بھی بڑی کوئی چیز ہے اس سے بھی بڑھ کر کوئی چیز ہے تو وہ مسلمان کا قتل ہے انسان کہے جی بلکہ وہ اللہ رسول کا جن کو ڈر ہو وہ یہ ایسے کام کہاں کرے لیکن ایک بات اور بھی میں آپ کو بتا دوں کہ ابھی کل پرسوں میں وہ ایک حادثہ ہوا جس میں ایک ٹریفک
पुलिस का एक सिपाही अपने फराइज सर अंजाम दे रहा है और एक गाड़ी उसको कुचलती हुई चली गई और उस गाड़ी का नंबर भी मौजूद है और ये भी पता है कि वो किसकी है। और अगर आप के लिए एक ड्यूटी सर अंजाम देने वाले पाकिस्तानी की जान और उसका खून इतना अर्जा है कि वो चाहे किसी भी वो उनका ओहदा हो या जो कुछ हो, तो फिर आप अल्लाह के अजाब को दावत दे रहे हैं। अगर ये इंसाफ की सूरत रहेगी तो फिर अल्लाह ताला हमें माफ़ फरमाए, फिर हमें अपने आप को बहुत ज्यादा देखने की जरूरत है, फिर कोई शिकवा ना कोई करे कि ये क्या हो गया और ये क्या हो गया। लेकिन आप ये देखें कि जैसे आमी पब्लिक का जो हादसा हुआ था उसके बाद भी वहाँ जिंदगी रवा दवा रही। जी जी, ये एक बड़ी चीज होती है रिएक्शन। आपने बिल्कुल ठीक कहा कि वो लोग जो जिम्मेदार लोग हैं उनको एक्शन लेना चाहिए इस बात पे, और उसमें कहीं मेरी और आपकी भी बड़ी सारी कोताहियां होंगी, बड़े सारे अमाल होंगे जो हमारे नज़दीक हमारे सामने वो चीजें आती हैं जो हमने खुद अमल किए हुए भी होते हैं और बोए हुए भी होते हैं। तो आपको पता है कि वो कौमें तबाह कर दी गई जहाँ इंसाफ के मयारात फर्क थे, बड़ों के लिए और अमीरों के लिए और गरीबों के लिए और थे, वो इसलिए वो कौमें तबाह कर दी गई उस डबल स्टैंडर्ड्स की वजह से। इंसाफ की तो आपने बड़ी अच्छी बात की, क्योंकि बड़ों का कहना है अकलमंद लोगों का कि जो इक्वालिटी आती है वो खैरात देने से नहीं आती, वो इंसाफ करने से आती है। तो कितने देखे ना मामलात हमारे, हम कितने अरसे से, आज 28वां दिन है, जितनी सिटिंग्स हुई उसमें सबने ये कहा कि जो कमजोर और मजलूम है अगर आप उसके साथ खड़े नहीं होंगे तो उसके साथ अल्लाह रब्बुल इज्जत की जात है और खुदा की लाठी बेआवाज होती है। तो वो अल्लाह ताला हमें माफ करे और हम अपने भी मामलात में जी इन चीजों पर गौर करें। ये इट्स हाई टाइम जागे। लेकिन देखिए, ये सबसे बड़ा तोहफा जो जिंदगी है जो अल्लाह ताला की तरफ से आपको मिली है, ये इतना अजीम तोहफा है कि इंसान आपके इर्द गिर्द माहौल में जो चीजें हो रही होती हैं जाहिर है उसका असर आप पे बहुत होता है, लेकिन ये जिंदगी चल रही है मुसलसल, रात होती है फिर दिन आता है फिर तारीखी आती है फिर उजाला आता है, और ये एक प्रोसेस है जो कुदरत का प्रोसेस है और इसमें आप जाहिर आपको भी सफर करना है। तो कुदरत के प्रोसेस में दखल अंदाजी है, दखल किसी के कत्ल कोई करता है वो अल्लाह ताला के प्रोसेस में दखल अंदाजी कर रहा है, अल्लाह ताला रहम फरमाए। और जैसे ये सिलसिला शुरू हुआ था जब यकम रमजान मुबारक से तहाद रमजान का, और हमारे साथ मिस्र से पहले जो कारी आए थे वो थे, और इस तरह फिर कुछ और मुल्कों से आए, सवाले अली हसन हमारे पहले कारी थे, फिर उसके बाद इंडोनेशिया से आपने फाइक को देखा, तंजानिया से हमारे रजा अयूब कारी साहब जो आए हुए हैं, आज पाकिस्तानियों से हम ये कहना चाहेंगे कि इन्हें हम सबको आज रुखसत करना है जी, अपने वतन जाएंगे, ईद मनाएंगे अपने लोगों के साथ, अपने प्यारों के साथ। सो आज इनका रजा का हमारे साथ आखिरी दिन, रजा से हमने ये सीखा ये साइन यू समथिंग लाइक दिस या अल्हम्दुलिल्लाह। सो ये है जी जुड़े रहने की वो एक बात, और मैं एक और बात भी कल एक तकरीब में मुख्तलिफ जर्नलिस्ट इस फ्रेटर्निटी के और सारे लोग बड़े, और उन्होंने मैं मुस्कुरा भी रहा था, और वो कह रहे थे जी कि हमें आपकी ट्रांसमिशन की सादगी बहुत पसंद है। तो मैंने कहा यार ये तो सादा और पुरवकार है, कोई रंग निकलने के नहीं, ये बहुत ज़रूरी है। और वो कुछ तजवीज़ ये दे रहे थे कि आपको इस ट्रांसमिशन के बाद इसकी DVDs को रिलीज़ करना चाहिए, क्योंकि वो कह रहे थे कि जिस तरह से ये वो सफर हुए और वो सारा, तो वो एक बहुत अच्छी आर्काइवल वैल्यू। अच्छा, अगर DVD नहीं तो आप लोगों को हो जाए ऐसा सिलसिला तो क्या ही बात, लेकिन अगर नहीं भी तो YouTube पे ये लोग देख सकेंगे जिन जिन जगहों की इस ट्रांसमिशन में हम सब ने ज़ियारत की है, जिन जिन याद जो निशानियाँ हैं, जो मुबारक निशानियाँ हैं, उनको हमने इस स्क्रीन के थ्रू देखा है। तो मेरा ख्याल है कि इसको बार बार देखें, बार बार दुआएं मांगें, बार बार ज़ियारत करें तो भी कम है। तो अल्लाह हमें तौफीक दे जी। यहीं पे हम एक वक्फ़ा लेंगे प्रोग्राम में, उसके बाद वापस आएंगे, प्रोग्राम को आगे बढ़ाएंगे। जैसे हमने कहा अभी हम बात कर रहे थे, ज़िंदगी चीज़ों को आगे बढ़ना ही है, लेकिन दुश्मनों को ये ज़रूर समझना चाहिए कि पाकिस्तान हारता नहीं है, पाकिस्तान के लोग हारते नहीं हैं, हम बड़ी रेजिलिएंट कौम हैं, हमारे बच्चे दोबारा सुबह स्कूल जाएंगे और हमारी माएँ बहनें हम सब दोबारा फिर वो ईद जो खुदा ताला इस पूरे रमज़ान के बाद हमें तोहफे में देता है, उस ईद को भी हम मनाएंगे और उसमें हम दुआएं करेंगे अपने उन बहन भाइयों के लिए जो इस हादसे से गुजरे हैं, और अपने उन फैमिलीज़ के लिए के दुख में बराबर के शरीक होंगे, और जो इस हादसे में जो शहदा हैं उनकी फैमिलीज़ हैं। यहीं पे हम एक वक्फ़ा ले लेंगे, वक्फ़ा के बाद वापस आते हैं, प्रोग्राम को आगे बढ़ाएंगे।
अपने पिया के बल बल जाऊं मैं तो खड़ी थी आस लगाए मेहंदी गजरा की रहने सोहागन
इत्तेहाद रमजान में आपको खुश आमदेद। और जैसा कि जानते हैं अब सिलसिला आगे चलेगा और अब वक्त है कि आपसे हम इंट्रोड्यूस कराएं उनको जो यहाँ का मेन फीचर है हमारी, मैं कहती हूँ ये एक और होस्ट है। हाँ जी, तो अस्सलाम वालेकुम शाह, क्या हाल चाल है? ठीक है, खैरियत से हैं माशाल्लाह। आज 28 रोज हो गए हमारे साथ को इत्तेहाद रमजान में। वैसे आप जो है ना बहुत अच्छी होस्ट हैं और मेरा बहुत ख्याल रखती हैं और मुझे अपने साथ साथ रखती हैं, तो मुझे बिल्कुल ऐसा लगता है जैसे हम दोनों कुछ बचपन में बिछड़ गए थे। ऐसा लगता है जैसे बचपन में बिछड़ गए थे, बचपन में बिछड़ गए थे, कोई बहुत दूर की रिश्तेदारी है ना। जी अच्छा शाय, आज हम किचन में आएंगे और अपने मेहमानों को भी लेके आएंगे। जी जी, आज जो हमारे मेहमान है, यानी वैसे आप लोगों के फॉर्मूले में तो आपको भी शायक कहा जा सकता है ना, शायस्ता। आपको पता है इनका असल नाम शायस्ता है, बस आज आपको शायस्ता कहते हैं और शायस्ता को शायक कहते हैं। मैं आज ये तो करके देखें, आप ये मश्क करेंगे, देखते हैं इसके क्या असरात रूनुमा होते हैं। अच्छी है, वेरी अच्छे हो। नूर को शायद ये उम्मीद है कि हो सकता है इसी तरह से कुछ, नहीं नहीं खाना अच्छा नहीं, हो सकता है कुछ इसी तरह से मैं कुछ बेहतर बोलने बोलने लग जाऊं। आपको याद है वो जब शादी के कार्ड आते थे उस पे लिखा होता था नवीद मुसर्रत जी। हाँ। नवीद कहते हैं खुशखबरी को। हाँ। नहीं, नवीद तो खबर होती है और मुसर्रत खुशी की खबर। हाँ। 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 तो आज हम खुशी की खबर सुना रहे हैं। हाँ, हाँ, आप देखे बिल्कुल, क्योंकि आज इस वक्त हमारे पास, मैं कहती हूँ, एक ऐसी खातून है जो खुद बहुत स्ट्रांग है और उन्होंने बाकी जो जो एम्पावर किए हैं, एक्चुअली जिन ख्वातीन को एम्पावर किया है उनका सबसे बड़ा कारनामा ये है। एक तो एम्पावरिंग ये भी है कि आप उनका हुलिया दुरुस्त कर दें, लेकिन एक एम्पावरिंग ये है कि आप यहाँ सारी चीज़ें वॉश कर दें। और वो किस तरह से की है, हम बात करेंगे मुसर्रत मिसबाह से। अस्सलामुअलैकुम। वालेकुम अस्सलाम, क्या हाल चाल है आपके? बहुत अच्छा, बहुत शुक्रिया, थैंक यू। अस्सलामुअलैकुम नूर, क्या हाल चाल है? जी अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र। कैसी हो बेटे? कहते हैं बड़ा दिल होता है उन लोगों को, उन लोगों के पास जिनके पास जो होता है वो देना जानते हैं। सो आप उन लोगों में से हैं, आप देना जानती हैं लोगों को, ख्वातीन को। ये जो इतना बड़ा डिप्लेक्स का सिलसिला चल रहा है पूरे पाकिस्तान में, कितनी ख्वातीन एम्पावर हुई हैं, कितनी ख्वातीन के घर चल रहे हैं उस वजह से। अल्लाह ताला कबूल करे, असल चीज़ तो ये है। और हमारे साथ मुफ्ती इमरानुल हक कल्याणवी साहब आज की ट्रांसमिशन में। कल तो हम सोच रहे थे कि मुफ्ती साहब से हमारी मुलाकात ईद से पहले आखिरी दफ़ा हो रही है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। अभी जो शायद कमेंट कर रही थी ना कि वो इतना अच्छा आप लोग जो ना वो मेहमानों को इंटरटेन करते हैं कि मेहमान जो खुद लगता है वो ऐसा ऐसा मेज़बान हो गए, तो बहुत से देखने वाले मुझे भी मेज़बान समझते हैं, शायद मैं भी मेज़बान हो गया, ब्रेक भी ले रहा हूँ और ना कोई ना कोई रोज़ाना ऐसा कभी किचन में। तो आप लोग ये मोहब्बत है माशाल्लाह, इतना अच्छा वक्त गुजरा और अब तो ज़ाहिर अलविदा लम्हात अल्लाह पाक, जहाँ भी रहें आपकी, हम सब सलामत रहें, खुश रहें और बार बार इस तरह हमारी अच्छी सेटों पर मुलाकातें होती रहें आम जिंदगी में भी। ये एम्पावर का मतलब होता है जो जो कमाता है वो पावरफुल होता है, तो एम्पावर का मतलब होता है कि जो कमाने लगे वो फिर एम्पावर्ड हो जाता है। ज़रा उर्दू में ज़रा आसानी से कुछ बताएं। ये असल में कमाना जो है ख़वातीन के लिए, अच्छा जी, वो उनको मजबूती दिलाता है, मजबूती दिलाता है। और वो मजबूती सिर्फ इसलिए नहीं है कि वो 500 रुपए भी लाके अगर अपने घर में देती हैं, तो स्पेशली वो जिनका वो कोने में डाल दिया जाता है, जिनका कोई उनका कहना कोई माने नहीं रखता है, लेकिन जैसे ही वो अपने घर में अपना हिस्सा डालने लगती हैं तो घर वालों के सामने उनका मुकाम भी थोड़ा सा बेहतर होने लगता। अच्छा, है जो भी कमाने लगता है उसका मुकाम बेहतर होने लगता जी। है जी। और अच्छा। ख़वातीन के लिए ये इसलिए ज़रूरी है, और स्पेशली मैं जिन ख़वातीन के हवाले से बात कर रही हूँ वो ख़वातीन, उनके बारे में बताऊँ ना? जी जी हाँ हाँ जी जी। अच्छा, वो ख़वातीन जिनको जिनके चेहरे मस्क हो जाते हैं, जिनके ऊपर तेज़ाब डाल देते हैं, जिनको मिट्टी का तेल छिड़क कर अगर वो ज़िंदा बच गई तो उनको फिर एक बेचारी कोने में हो जाती हैं, वो घर में किसी तकरीब में हिस्सा नहीं लेती, वो किसी के सामने नहीं आ सकती, घर में अगर दूसरी बच्चियों की शादी ब्याह की कोई प्रपोजल भी आते हैं तो उनको भी उस वक्त कह देते हैं नहीं तुम ना आओ, तुम मनहूस हो, या तुम्हारी वजह से एक ऐसा इम्प्रेशन पड़ेगा कि तुमने कुछ किया है तो तुम्हारे साथ ये हुआ है। सो वही बच्चियाँ जो कि दे आर लेफ्ट टू रॉट लाइक वेजिटेबल्स, जब वो अपने घर में बोझ नहीं बनती और बोझ ना बनना जो है वो एम्पावरमेंट है, वो बोझ बने तो वही बच्चियाँ जो होती हैं फिर वो आगे आगे भी आ जाती हैं और इतना मतलब प्यार भी और अजीब भी है कि वही बच्चियाँ जो हैं उनके कंधे पे हाथ रख के कहा जाए
ਇਹ ਤਾਂ ਸਾਡਾ ਪੁੱਤਰ ਹੈ तो इसका मतलब है कि अच्छा आपने तो बहुत काम किया। ये एसिड विक्टिम्स की तारीख क्या है, पहला वाक्या कहाँ हुआ इंसानी तारीख में, पहला कुछ पता है आपको ये कहाँ से शुरू हुआ? असल में हम इंडो पाक की अगर हिस्ट्री को देखें तो हमारा कल्चर जो है, कल्चर की मैं बात कर रही हूँ, मजहबन तो अगर हम देखें तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बेटियों की पैदाइश जब होती थी तो वो उनको तो जिंदा दफन कर दिया जाता था। उन्होंने बताया कि रहमत होती है, हाँ ये रहमत होती है और ये बच्चियों के साथ सलूक नहीं होता। लेकिन हमारे इंडो पाक कल्चर में हिंदुओं का एक सती का एक तरीका, एक साथ ही जला देते थे, मतलब कि जहाँ मियाँ मरा उसके साथ उसकी बीवी को भी जला दिया जाता था। फॉर्चुनेटली फॉर देम के वहाँ पर ये कानून बना और ये चीज़ जो थी उसको ख़त्म कर दी गई। लेकिन हमारे यहाँ वो रवायात जो थी वो बदलते हुए कुछ इस तरह से आई। एक्चुअली गुस्से और इंतकाम की आग से हम लोग, और ख़ास तौर पर ये इस रीजन में इसलिए है कि हमारे यहाँ एसिड ऐसे ही मिल जाते हैं आपको पे, अब भी अवेलेबल होते हैं इसी रीजन में ये ऐसे वाकयात। नहीं, एसिड तो मिलता ही रहता है, तेल भी, मतलब ये वाकयात होते ही लोअर इनकम ब्रैकेट में जहाँ पे पेट्रोल भी है, जहाँ पे मिट्टी के चूल्हे जो होते हैं मिट्टी के तेल से जलाए जाते हैं। सीवियरिटी डिफरेंट होती है हर एसिड, बस हर एक का। मगर हमारे अनफॉर्चुनेटली जो रीज़न है वो सिर्फ ये नहीं है कि मिट्टी का तेल अवेलेबल है या तेजाब अवेलेबल है, यहाँ पर वो सोच है जो हमारे माशरे में हमारे मर्दों के अंदर है कि अगर मैंने कुछ कहा मुझे कोई ना ना करे। और स्पेशली एक औरत, चाहे वो बच्ची हो, बेटी हो, बीवी हो, राह चलती भी कोई खातून, ऐसी लड़की जो किसी आवारा लड़के को मना करे तो उसकी अना ऐसी कोई उसके ऊपर लगती है कि क्या मतलब मेरी ईगो हर्ट हुई और आप जी उन्होंने उस अना निशाना बना लिया। मुफ्ती साहब, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि अगर कोई किसी को हथियार दिखाए, सिर्फ हवा में जैसे दिखाते हैं गन को करके आप दूसरी तरफ हथियार दिखाए, तो उस पर फरिश्ते लानत भेजते हैं। सिर्फ हथियार दिखाने पर, इस तरह से डराने धमकाने पर इतनी बड़ी बात कह दी गई। तो ये जो बात है कि किसी के ऊपर एसिड फेंक देना, उसकी ज़िंदगी ख़त्म करने की कोशिश करना, या अगर मैं इसको इस तरह भी कनेक्ट करूं कि पाना चनार में कल जो हुआ, इस पर आप ज़रा रोशनी तो डालिएगा। फिर वो क्या मुकाम होता है जब आप किसी शख्स की, किसी मुसलमान की या किसी इंसान की ज़िंदगी को इतना इतना बदसूरत बना, जान ही ले लेते हैं। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। قرآن کریم میں اللہ پاک نے سیدھا سا اصول بیان کیا ہے کہ وَكَتَبْنَا فِيهَا عَلَيْهِمْ أَنَّ النَّفْسَ بِالنَّفْسِ وَالْعَيْنَ بِالْعَيْنِ وَالسِّنَّ بِالسِّنِّ وَالْجُرُوحَ قِصَاصٌ، جس کا مفہوم یہ ہے کہ ہم نے سابقہ امتوں پر یہ لکھ دیا تھا، فرض کر دیا تھا کہ جان کے بدلے آنکھ کے بدلے آنکھ ہے، دانت کے بدلے دانت، ناک کے بدلے ناک۔ اسلام نے تو ایک انصاف دلوایا ہے، اور یہ جو کرتے ہیں جس طرح آپ نے کہا کہ ہتھیار دکھا دینا بھی، یہ ایک لعنت کا موجب ہے کہ اس پہ لعنت ہوتی ہے۔ اسلام کا لفظ ہی سلامتی سے بنا ہے کہ سلامتی والا مذہب ہے، ایمان ہو یا اسلام ہو دونوں میں پیس کے معنی شامل ہیں۔ صحیح کہ امن والا مذہب، سلامتی والا مذہب، اس کا شروعات ہی یعنی پیس سے ہوتا ہے۔ تو اس میں کسی بھی قسم کی اس ایسی کوئی حرکت کرنا جس سے دوسرے کو خوف محسوس ہو، اللہ رب کریم کو ہرگز بھی ادنا سا بھی پسند نہیں ہے، اس پہ بے شک لعنت ہوتی ہے۔ رہی بات یہ چہرے مسخ کر دینا، یہ تو اتنا بڑا جرم ہے، اتنا بڑا جرم ہے کہ قیامت میں ہی جا کر ان لوگوں کو پتہ لگے گا جنہوں نے ایسا کیا ہے۔ جب رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ فرما سکتے ہیں کہ اگر جمعے کے دن نماز پڑھنے آنے والا شخص لوگوں کے کاندھے پھلانگ پھلانگ کے جا رہا ہے آگے اور اسے لوگوں کو تکلیف ہو رہی ہے، تو قیامت کے دن ایسے شخص کو ایک پل بنا دیا جائے گا، برج کا کام دیا گا اور لوگ اس پر سے گزریں گے، یعنی اس کی پنش ہوگی ہے۔ تو وہ لوگ کے جو دوسرے کے چہرے کو بگاڑ دیتے ہیں، جبکہ چہرہ تو سب سے بڑی نعمت ہے اللہ پاک کی، اور اللہ کی امانت، پورا جسم ہی پورا جسم امانت اور نعمت ہے۔ ہمارے چہرے پہ دیکھیے اکثر ہوتا ہے، بڑے کانشیس ہوتے ہیں، تھوڑا سے کوئی دانے نکل آئے، کوئی تل نکل جائے تو مستقل فکر رہتی ہے، اتنا کمپلیکس کے پتہ نہیں کیوں ہو گئے دانے ٹھیک ہو جائیں۔ اتنی لوگ اور لڑکیاں لڑکے کریم استعمال کرتے ہیں کیا کچھ چہرہ ٹھیک ہو جائے، جن کی آنکھیں تک چلی گئیں۔ میڈم کو تو میں اچھی طرح جانتا ہوں کہ پروگرام ساتھ ہوتے ہیں، وہ ان بچیوں کو بھی دیکھا میں نے کہ ان کی آنکھیں تک ضائع ہو گئی تیزاب کی وجہ سے، ان کی دنیا بھی اندھیری کر دی گئی۔ اس سے بڑا ظلم کیا ہوگا واقعتاً؟ ایسے لوگ واقعتاً اگر وقتی طور پر قانون سے بچ بھی جائیں، لیکن میرا پکا یقین اور ایمان ہے کہ ایڑیاں رگڑ رگڑ کے مرتے ہیں لوگ، ایسے لوگ جو کرنے والے ہوتے ہیں، ایک واردات ہیں، اللہ ان کو معاف نہیں فرماتے۔ اللہ تو ہر ایک
चूंटी को भी अगर जुल्म से मारा जाएगा अल्लाह उसका भी इंतकाम ले लेते। रस्सी दराज होती है, जब खींचता है तो फिर लग पता जाता है। वो बहुत स्लो स्लो अल्लाह पाक फिर रस्सी टाइट करते हैं उनकी। और पारा चिनार का जहां तक ताल्लुक है, ये भी दरिंदगी है। कल कुछ यहाँ पुलिस वाले भी शहीद हुए, इतना दुख होता है, इतना दुख, इतना मुकद्दस महीना और इतने मुकद्दस दिन, और क्या बेदर्दी से लोग जान से खेलते हैं। और उनको तौफीक दे के वो समझ सकें कि ये क्या है और कितना बड़ा गुनाह है। मुस्तफा भाई, मुस्कुराना वैसे एक सदका जारी होता है, मैं कहती कंटेजियस है। आप मुस्कुराते हैं तो आप भी मुस्कुराते हैं, फिर एक वो तो लोगों को दोबारा जिंदगी की तरफ लाना और मुस्कुराहट दोबारा देना, डिप्लेक्स स्माइल अगेन, नाम ये क्यों रखा? बस मुझे दिमाग में आ गया, मेरा जो मकसद था उस वक्त वो ये था कि ये वो बच्चियां हैं जिनके चेहरे मस्क कर दिए, बॉडी म्यूटिलेट कर दी और वो हंसना भूल गई हैं। मतलब मुस्कुराना तो दूर की बात है ना, तो उन बच्चियों के चेहरे पे दोबारा मुस्कुराहट कैसे आती है? सबसे पहले तो ये कि जैसे ही तेजाब पड़ता है, अगर वो बच्चियां बच जाएं मिट्टी के तेल छिड़कने से, केरोसिन ऑयल से, अगर वो बच जाती हैं तो वो सालों अपना चेहरा नहीं देखती हैं शीशे पे, क्योंकि वो पहचानते नहीं हैं। अगर उनके छोटे बच्चे होते हैं तो वो पूछते हैं माँ कहाँ है हमारी, यानी इस तरह से चेहरा मास्क हुआ हुआ होता है। उन बच्चियों का ऑपरेशन करके पहले तो थोड़ा सा उनके चेहरे के खदो खार जो होते हैं उनको बेहतर किया जाता है, किसी के जैसे अभी जैसे रिकंस्ट्रक्टिव सर्जरी, किसी के स्टेप्स में होती है। जी बिल्कुल, किसी की नाक घुल गई, आँख चली गई, इतने ज़्यादा चेहरा जो है वो मास्क होता है। जब वो ठीक होने लगता है तो वो तो कभी भी नहीं होती जैसे वो पहले थी, लेकिन जैसे ही उनको अपनी आँखों की बिनाई वापस आती हुई नज़र आती है, या वो नाक जहाँ पे सुराख था वहाँ पर एक बेशक छोटी सी नाक या बस एक ब्लॉब सा आ गया है, तो वो ऑटोमेटिकली देखना चाहती है कि अब जिंदगी की तरफ दोबारा आती हैं। तो ये कितना बड़ा काम है जिंदगी की तरफ दोबारा लोगों को लाना, चाहे वो आप किसी ऐसी फैमिली से अफसोस भी कर रहे हैं जो जिनके आप जैसे अब हम आप पारा चिनार की फैमिलीज की बात कर रहे हैं कि उसमें मैं और आप उनके साथ नहीं होंगे तो फिर और कौन होगा, और उन्हें दोबारा ये बताना, ज़िंदगी की नवीद देना, जैसे जैसे कि हमारी कौम का मिजाज रहा है, हम पाकिस्तान हारने वाला है नहीं और हम हारेंगे नहीं, हम उस सारी चीज़ से मुकाबला करना है और खड़े रहना है। और आप तो हमेशा कहते हैं, जब हम क्रिकेट टीम की भी बात करते हैं, जो हारने में आपके साथ होता है, जो कमज़ोर वक्त में टफ टाइम में आपके साथ होता है, वही तो असल में साथ देना है। लेकिन मैं आपको बताऊं शायस्ता, जब खेत होते हैं ना जी, जिनको सुअर उजाड़ देते हैं, तो उनका रास्ता रोकना होता है, उनको ख़त्म करना होता है, उनका हमेशा इंतज़ार नहीं करना होता कि वो आएं और खेत को उजाड़ के चले जाएं, उनका कला कमा करना होता है। आपको पॉलिसी, आपको रास्ते ऐसे बनाने होते हैं कि वो ख़त्म हो जाए, वरना हर बार आप इसी तरह अगर इंतज़ार करते रहेंगे तो फिर वो यही होगा। सो वी नीड टू पुट अ फुट डाउन, मतलब मेरा ख्याल है कि काफ़ी, और जितनी माजरत के साथ आप बुरा ना मनाइएगा, हम बहुत अरसे से पिकनिक पर हैं, मेरा ख्याल है कि ये पिकनिक काफ़ी हो गई है, और एहसास सरत आप अभी बैठी जरा ये एक वाकया आपके घर में मेरे जरा दाएं बाएं, जब फौरन पता लगता है तो फिर तो सारी केमिस्ट्री सब कुछ बदल जाता है। लेकिन मैं यही कहता रहूं, मैं तो कराची में हूं, पारा चिनार इतना दूर है, क्वेटा इतना दूर है, आग जब एक घर को लगती है ना वो सब घरों तक पहुंचती है, इसलिए सिर्फ एहसास ही हमें जिंदा और ताबिंदा रख सकता है। यहीं पे एक वक्फा ले लेते हैं जी, वक्फे के बाद वापस आते हैं और ऑडियंस की तरफ भी जाएंगे, उनसे बातचीत करते हैं।